साला काम करो, मेहनत करो, हार्डवर्क करो, स्मार्ट वर्क करो, शरीर तोड़ो, रात भर जागो, नींद खराब करो, रिश्तेदारी खराब करो, दोस्तों को छोड़ दो, घर वालों को छोड़ दो, गर्लफ्रेंड को त्याग दो, और 5 साल बाद जब कामयाबी मिलती है तो लोग मुंह उठा के कहते हैं साले की किस्मत बहुत अच्छी थी। और किस्मत उसी का साथ देती है जो मेहनत करता है। श्री कृष्ण ने भगवत गीता में एकदम साफ कहा है, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन। कर्म करो, फल की इच्छा मत करो। फल तो भगवान देंगे ही, उसको जो मेहनत से सही दिशा में कर्म करेगा।